हूँ LG रो फ्रिज यार कलर हूँ मैरून ऊपर फ्लोराल प्रिंट 2019 आमर यहाँ किणा फ्रिज हूँ 10 वर्षर वारंटी अच्छी आटा हूँ 308 लिटर ग्रॉस वॉल्यूम स्टोरेज वॉल्यूम हूँ 280 लिटर। तो LG रो ए फ्रिज आमर भल चली आपण मानक मुझे भितरटा केमी माने सजाड़ी रखी ऑर्गेनाइज कर निश्चित भाव बर्तमान आपन को खोलिकी देखेबी। आप देखी सारापर निश्चित भाव कमेंट रे जनइबे केमी लगुच। 10 वर्षर वारंटी रही। यहाँ 4 स्टार। ये हूँ आउटर डोर कलर मैरून। ये हूँ डीप फ्रिज एरिया। डीप फ्रिज रे मुझे किसी फ्रोजन मटर किसी डेट्स नड़िया कोरा कोरिकी पूरा करके रखाई के इटली कले खिया हे बोली आ ड्राई फ्रुट्स ये 2टा जाक बास्केट रे 4टा जाक बास्केट ड्राई फ्रुट्स आ तले आइस ट्रे। यहाँ हूँ चोपा लगा बिरी आपण मैंने तो देखिपे ये ओऊ भी केते मुझे बर्षे है ओऊ भी रही आउ कि नड़िया कोरा होगी भितर अच्छी गोटे मटन मसाला अच्छी आ गोटे कसूरी मेथी भितर को रही। ये हूँ फास्ट थाकटा फ्रिज रे टमाटो सॉस वाटर फ्रिज बोतल पानी बोतल हर्षेर गोटे अच्छी दही अच्छी गोटे चटनी गोटे अच्छी। ये सेकेंड एटा कूलिंग एरिया आपन केते कूल रखिए से निज सेट करेंगे। ये अमृतभंडा छतु ये मक्का मक्का जनरली यहाँ मुझे रखीदे कि केवे भी या तले रखिए सब डीप फ्रिज रे रखिए। डीप फ्रिज रे भल रही। ये हूँ थर्ड थाकर गोटे मिठा कि कटा होता परिवार रही लंका मुझे सब डबारे पूरे रखी है कारण डबारे पूरे रखले फ्रेश रहे। आ कोबी आटा चकटा लंका कोबी बीनी एमती सब रही। ये अदा प्याज रसुण मसला आ 2टा बास्केट रे कखारू। ये हूँ वेजिटेबल बॉक्स तले टमाटो विभिन्न प्रकार भेराइटी वेजिटेबल्स रही। यही थाकर ये साइड थाकटा देखु ए लेंबू रखी एपट थाकर सब प्रकार कलरिंग फूड कलरिंग रही। आ गोटे क्रीम रही फ्रेश क्रीम आ गोटे डेयरी मिल्क चॉकलेट भी रही। आमर यहाँ 2019 किणा। ये हूँ ये तल थाकर एमती मायोनीज जाम बेकिंग पाउडर युड़ा सब रही। हेलो फ्रेंड्स एवं मु फ्रिज आपन को से तल थाकटा देखा सभा तल थाकर कोको पाउडर चिली सॉस कस्टर्ड पाउडर अदा रसुण पियाज पेस्ट आ मायोनीज एमती 4 एमती सॉस सब भेराइटी प्रकार सॉस रही। ये हूँ आम फ्रिज LG रे बर्तमान आम जीवार अच्छी तो से सब परिवा आम सारी देचु अल्प अल्प परिवा अच्छी ना परिवा आमर बहुत रहे फ्रिज रे से अल्प अल्प परिवा अच्छी क्लीन भी अच्छी। फ्रिज रे फ्रिज मैट भी पड़ी आपण मैंने देखिपे ट्रांसपेरेंट मैट सब पड़ी। यही तो थिला मोर टोटाल फ्रिज मुझे खोलिकी देखईदेली आपन को मो फ्रिज सजाड़ा केमती लगिला तार मैंने आपन को आम फ्रिज LG केमती लगिला निश्चित भाव कमेंट रे।